अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है रज़ा। लोग समझते हैं कि खांसी सिर्फ लंग्स या इन्फेक्शन की वजह से होती है, लेकिन इसके पीछे 5 छुपी हुई वजूहत हो सकती हैं। सबसे पहले एसिड रिफ्लक्स। जब पेट का एसिड गले तक आता है तो खांसी हो सकती है। एलर्जीज, धूल, पोलन या परफ्यूम से भी लगातार खांसी हो सकती है। नाक का पानी गले में गिरता है साइलेंटली, तब भी खांसी होती है। खांसी के फॉर्म में अस्थमा होता है, इसलिए हर खांसी का इलाज सिर्फ सिरप नहीं होता। ऐसे और टिप्स के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको आगे जो है ना किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। थैंक यू सो मच।